सूरज गुरूब हुए अभी कुछ देर ही हुई थी। उफ़क़ पर नारंगी रोशनी अभी बाकी थी। आबादी से दूर खुश्क होते तालाब में मेंढक टरटरा रहे थे। झींगर भी वक्फे वक्फे से अपना रंग राग उलापते और चुप कर जाते, जैसे रात के लिए अपने आलात चेक कर रहे हों। करीब एक सूखे दरख्त की शाख पर एक बुलबुल उदास बैठा था। वो ना तो हल जिन रहा था और ना ही कुछ बोल रहा था। ऐसा लगता था जैसे चहचहाना भूल गया हो। उसकी आंखों में उदासी तैर रही थी। थोड़ी देर गुजरी थी कि दूर एक जुगनू उड़ता नजर आया। बुलबुल पर नजर पड़ते ही वो सीधा उसके पास चला आया और पुरजोश लहजे में बोला, प्यारे बुलबुल, मुझे मालूम है तुम क्यों उदास हो। तुम्हें अपने घर जाना है, लेकिन अंधेरा हो गया है। आओ मैं तुम्हें छोड़ देता हूँ। एक अरसे बाद मुझे नेकी कमाने का मौका मिल रहा है। मैं तुम्हारी मदद के लिए हाजिर हूँ। नहीं, मुझे कहीं नहीं जाना, इसलिए कि मेरा घर बर्बाद हो चुका है। तुम्हारे घर को क्या हुआ है? जुगनू ने हैरत से पूछा। जिस दरख्त पर मेरा घोंसला था इसे काट दिया गया है, बल्कि आसपास के सब दरख्त कट गए हैं। बुलबुल भराई हुई आवाज़ में बोला, हाँ, यहाँ तो बहुत से दरख्त थे, लेकिन अब एक भी नज़र नहीं आ रहा। आखिर दरख्त क्यों काटे गए? जुगने ने इधर उधर देखते हुए पूछा। तुम्हें वो शाहरा नज़र आ रही है ना? बस इसको चौड़ा करने के लिए। बुलबुल ने कुछ दूर से गुजरती सड़क की तरफ इशारा किया। ओ, अब मेरी समझ में आया। लेकिन दूसरी तरफ इतनी ज़मीन भी कोई देने को तैयार नहीं था। लाजा हुकूमत ने इन तमाम पुराने पेड़ों को काट डाला जो गुजरने वालों को साया फराहम करते थे और हज़ारों परिंदों के लिए बसेरा थे। बुलबुल ने कहा। जुगनू ने अफसोस से गर्दन हिलाई और बोला, इंसान ज़मीन का दुश्मन बन गया है। वो दिन ब दिन इसको बर्बाद कर रहा है। जंगल काटे जा रहे हैं, इससे मौसम बदल रहा है और जगह जगह बारिशें हो रही हैं। वो दोनों खामोश हो गए और फिर इस बदली को तकने लगे जो अभी तक रोशनी की कुछ किरणें बाकी थी। फिर जुगनू हदेरे से बोला, हालात बहुत ख़राब हैं, लेकिन हमें नाउम्मीद नहीं होना चाहिए। इंसानों में अभी ऐसे लोग मौजूद हैं जिन्हें इस तबाही का एहसास है और वे इसको रोकने की कोशिश करेंगे। लिहाजा हमें पुरउम्मीद रहना चाहिए। दोनों खामोश हो गए। जब अंधेरा बढ़ गया तो जुगनू रोशनी फैलाता एक तरफ उड़ गया और बुलबुल अपनी चोंच परों में छुपाकर आंखें मूंद ली। प्यारे बच्चों, हमें दरख्तों का